छींक मारना, छींक करना ये एक नॉर्मल सा अमल है, लेकिन आपको पता है कि गलत तरीके से अगर आप छींकते हैं तो आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ सकता है, आपकी डिस्क स्लिप हो सकती है। मेरे पास डेली बेसिस पे शार्टिका डिस्क स्लिप के मरीज आते हैं और उसमें से अक्सर लोग ऐसे हैं कि गलत तरीके से उन्हें छींके हैं, उनकी डिस्क स्लिप हो जाती है, कमर के मसल ऑलरेडी कमज़ोर होते हैं और उनको शार्टिका स्टार्ट हो जाता है। एक एवरेज आदमी 3500 से 5000 दफ़ा फ्लेक्शन का मूवमेंट उसकी बनती है, मुंह हाथ धोना, झुकना, आगे को झुकना उनका ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से कमर के पट्टे पीछे से कमज़ोर होते हैं। ऐसे में गलत तरीके से छींकेंगे तो आपकी डिस्क स्लिप शार्टिका का मसला आपको हो सकता है। एहतियात इलाज से बेहतर है। करना यह है, जब भी आपको छींक है बजाय के आप आज छू करके पूरे कमरे को हिला दें, आपने कोशिश रखनी है किसी चीज़ के साथ है तो आपने किसी चीज़ को पकड़ लेना है। वैसे आप खड़े हैं तो एहतियात के साथ बिल्कुल सीधे खड़े होकर हाथ को चेहरे पर रख के या अपने एल्बो को चेहरे पर रख के और एक हाथ पीछे रख लेंगे। अब जब आप छींकेंगे तो आपने कमर को आगे नहीं बेंड करना, सिर्फ गर्दन जितनी मर्जी जोर से मूव कर लें, कोई खतरा नहीं है। आपकी कमर के अंदर कभी भी आपकी डिस्क नहीं स्लिप होगी। इसलिए लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों को अवेयरनेस हो सके। अस्सलाम वालेकुम।